चलो आओ देखते हैं मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, भाई ये जो तुम ड्रैगन के उड़ने का आवाज सुनते हो ना, वो कुछ ऐसे छाता से बनाया जाता है। नंबर 2, अब कोई पार्टी फंक्शन में इन पटाखों की आवाज के लिए ऐसे बलून्स का यूज करते हैं। नंबर 3, और जो हार्ट बीट की आवाज हम मूवीज में सुनते हैं ना, उसे इस ढक्कन की मदद से निकालते हैं। नंबर 4, पुराने मूवीज में कहीं पर धमाका होने का आवाज ऐसे सूटकेस पे डंडा मार के बालू छिड़कने पर निकलता है।